ये औरत इस लड़की की चीख सुनते ही अपने बेटे की ट्रॉली को छोड़ देती है। अचानक ट्रॉली बेकाबू होकर आगे की ओर जाने लग जाती है कि अचानक यह लड़की उसे देख बहुत डर जाती है और सोचती है कि इसमें कोई बच्चा है। इतने में यह लड़की अपनी चमत्कारी शक्ति का इस्तेमाल करके उस ट्रॉली के सामने आ जाती है और उसे रोक लेती है। यह दृश्य देख सभी लोग बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं। वह लड़की के पास आकर उसकी तारीफ करने लग जाते हैं और कहते हैं कि तुम मुझसे शादी कर लो या फिर मेरे घर में किसी व्यक्ति से शादी कर लो। लड़की बोलती है कि नहीं, मुझे तुम लोगों से शादी नहीं करनी। यह इस औरत से कहती है कि मुझे तुम्हारे बेटे से शादी करनी है और औरत भी शादी के लिए मान जाती है। जैसे ही लड़की पर्दे को हटाती है, इसके पीछे एक मासूम सा लड़का बैठा था जो इस औरत का बेटा था। लड़की उसे देख कहती है कि मैं तुमसे शादी कर लूंगी। कहानी का अगला भाग कैसा होगा देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब